हेलो दोस्तों, मैं हूं आर के रंजन और आपके अपने YouTube चैनल स्टडी मेट इंग्लिश अड्डा में आपका स्वागत है। ओके सो दोस्तों, आज मैं आपको बताने वाला हूं इंग्लिश स्पीकिंग वोकैबुलरी ऑन होली। ओके सो दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा होली से रिलेटेड इंग्लिश स्पीकिंग का वोकैबुलरी। ओके यानी गाइस, होली के दिन आप कौन कौन से वर्ड का इस्तेमाल करते हैं या फिर कौन कौन से ऐसे डायलॉग हैं जो कि आप होली के अवसर पे बोलते हैं। ओके या फिर गाइस, आप होली में विश कैसे करेंगे अपने रिलेटिव्स को, अपने फ्रेंड्स को या फिर अपने बिलव्ड को, अपने प्रेमिका को। इन सारी चीजों के बारे में गाइस आज मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। ओके सो दोस्तों, इस वीडियो में अंत तक जरूर बने रहें। ओके तो चलिए गाइस, सेशन को शुरू करते हैं। तो चलिए गाइस, आज इस वीडियो की शुरुआत करते हैं और सीखते हैं होली स्पेशल वर्ड मीनिंग। ओके सो दोस्तों, आज मैं आपको बताने वाला हूं होली से रिलेटेड इंग्लिश स्पीकिंग का वोकैबुलरी। ओके तो देखिए गाइस, सबसे पहला वर्ड क्या है? होली। होली को इंग्लिश में क्या कहेंगे? सो गाइस, होली को इंग्लिश में कहेंगे द फेस्टिवल ऑफ कलर्स। द फेस्टिवल ऑफ कलर्स। ओके होली, या फिर इसको आप दूसरे भाषा में कह सकते हैं कि रंगों का त्योहार। चलिए, दूसरा वर्ड है गाइस होलिका। यानी गाइस, होली से एक दिन पहले क्या होता है? होलिका दहन किया जाता है। ओके सो गाइस, तो होलिका को इंग्लिश में बोलते हैं बोनफायर और दहन को इंग्लिश में बोलते हैं वर्न। ओके क्या याद रखना कि होलिका को बोलते हैं बोनफायर और दहन को बोलते हैं वर्न। और नेक्स्ट गाइस क्या होता है? जैसे हम लोग बोलते हैं कि होली खेलना, यानी कि जैसे हम लोग कहते हैं कि हम लोग होली खेलेंगे या होली खेलते हैं, तो होली खेलना को इंग्लिश में बोलते हैं प्ले होली। प्ले होली। क्लियर है? उसके बाद गाइस रंग। रंग का मतलब क्या होता है? कलर। रंग का मतलब कलर या फिर कलर्स भी कह सकते हैं। उसके बाद गाइस होता है क्या? गुलाल। गुलाल जिसको हम लोग अबीर कहते हैं। ओके तो गुलाल को इंग्लिश में कहते हैं कलर्ड पाउडर। कलर्ड पाउडर। उसके बाद गाइस होता है रंग लगाना। क्या होता है कि होली के दिन हम लोग क्या करते हैं? एक दूसरे को रंग लगाते हैं, गुलाल लगाते हैं। तो रंग लगाना को इंग्लिश में क्या कहेंगे? तो रंग लगाना को इंग्लिश में कहेंगे पुट या अप्लाई कलर। ओके पुट कलर या फिर अप्लाई कलर। उसके बाद गाइस देखिए, जब हम लोग रंग लगाते हैं तो रंग दो तरह के होते हैं, कच्चा रंग होता है, एक पक्का रंग होता है। यानी पक्का रंग का मतलब क्या? जो एक बार लगा दिए तो जल्दी छूटता नहीं है। और कच्चा रंग क्या होता है? लगाने के बाद, धोने के बाद क्या होता है? वो जस्ट ही छूट जाता है, वो साफ हो जाता है। तो गाइस, पक्के रंग को इंग्लिश में क्या कहेंगे? स्ट्रॉन्ग कलर्स। क्या कहेंगे? स्ट्रॉन्ग कलर्स। ओके और कच्चे रंग को कहेंगे सॉफ्ट कलर्स। कच्चे रंग को सॉफ्ट कलर्स। ओके अब देखिए गाइस, होली के दिन क्या बहुत सारे बच्चे या बहुत सारे पर्सन क्या करते हैं? पिचकारी का इस्तेमाल करते हैं। क्या चीज? पिचकारी का इस्तेमाल। तो गाइस, पिचकारी को इंग्लिश में बोलते हैं वाटर गन या फिर वाटर कैनन। क्या बोलते हैं? वाटर गन या वाटर कैनन। क्लियर है? अब देखिए गाइस, पिचकारी भरना। पिचकारी में हम लोग बहुत सारे रंग भरते हैं या पानी भरते हैं, तो पिचकारी भरना को इंग्लिश में क्या बोलते हैं? जैसे किसी के ऊपर डालना होता है, क्या बोलते हैं? पिचकारी को भर लो। तो पिचकारी भरना को इंग्लिश में कहते हैं फिलिंग द वाटर गन या फिर फिलिंग द वाटर कैनन। क्लियर? चलिए, उसके बाद गाइस क्या है? पानी के गुब्बारे। गाइस क्या होता है कि होली के दिन हम लोग गुब्बारे में रंगों को भर करके क्या होता है? एक दूसरे पे क्या करते हैं? मारते हैं या फिर एक दूसरे के ऊपर फेंकते हैं। ओके तो पानी के गुब्बारे को इंग्लिश में बोलते हैं वाटर बॉम्ब। क्या बोलते हैं? वाटर बॉम्ब। क्लियर है? उसके बाद गाइस क्या होता है? भींगना। यानी होली के दिन जब हम लोग के ऊपर बहुत सारा पानी या रंग डाला जाता है तो हम लोग भींग जाते हैं। तो भींगना को इंग्लिश में क्या कहेंगे? वेट। WET। क्या कहेंगे? वेट। ओके और गाइस, जब हम किसी दूसरे को भिंगाते हैं तो भिगोना को इंग्लिश में कहते हैं डंपिंग। क्या कहते हैं? डंपिंग। क्लियर है? अब देखिए गाइस, होली के अवसर पे क्या होता है? एक खास किस्म का मिठाई होता है जो हम लोग खाते हैं। ओके जिसको हम लोग हिंदी में क्या कहते हैं? गुजिया कहते हैं। क्या कहते हैं? गुजिया। तो गुजिया को इंग्लिश में बोलते हैं स्वीट फ्राइड। क्या बोलते हैं? स्वीट फ्राइड। क्लियर है? उसके बाद गाइस क्या होता है? देखिए, होली के दिन क्या होते हैं? बहुत सारे पर्सन मस्ती करने के लिए क्या होते हैं? गांजा, भांग, दारू, ताड़ी ये सब क्या पीते हैं। ओके तो गाइस देखिए, भांग को इंग्लिश में क्या कहेंगे? हैम्प। भांग को इंग्लिश में क्या कहेंगे? हैम्प। उसके बाद गाइस क्या है? गांजा। ओके तो गांजा को इंग्लिश में क्या कहते हैं? हशीश। गांजा को इंग्लिश में क्या कहते हैं? हशीश कहते हैं। क्लियर है? उसके बाद गाइस क्या होता है? गांव में जो आदमी गांव में होंगे, ओके बिहार में रहते होंगे, तो उनको ताड़ी नाम का एक क्या होता है? एल्कोहल होता है, जो कि बहुत सारे आदमी क्या होते हैं? पीते हैं मस्ती करने के लिए होली के दिन खास करके। क्योंकि गाइस क्या होता है? बिहार में भी क्या शराब बंद है, तो बहुत सारे आदमी क्या करते हैं? ताड़ी पीते हैं। तो ताड़ी को इंग्लिश में क्या कहते हैं?
पाम जूस, क्या कहते हैं, पाम जूस, ओके। और शराब को इंग्लिश में क्या कहते हैं, वाइन। ये तो था गाइस क्या, होली से रिलेटेड वर्ड, ओके, जिसका प्रयोग हम लोग करते हैं। तो गाइस देखिए, होली में गाइस हिंदी के जगह आप इंग्लिश में उस वर्ड का इस्तेमाल करके आप होली को और ज्यादा कलरफुल बना सकते हैं, ओके। सो गाइस होली के दिन आप लोग इंग्लिश का वर्ड जरूर इस्तेमाल करें, ओके। या जब आप किसी अपने दोस्तों से बात करें तो इस टॉपिक पे तो क्या हुआ, इंग्लिश में भी बहुत सारे वर्ड्स का इस्तेमाल करें, ओके। चलिए, ये तो था वर्ड मीनिंग। अब देखिए गाइस, बहुत सारे होली के दिन क्या होते हैं कि कुछ ऐसे डायलॉग्स होते हैं जो होली के डे पे बोला जाता है, ओके। तो कौन कौन से डायलॉग है जो होली के दिन बोला जाता है, तो चलिए गाइस, पहला क्या है, जैसे कि हम लोग होली के दिन क्या बोलते हैं, किसी को एक दूसरे को जब गुलाल लगा देते हैं, रंग लगा देते हैं, तो क्या बोलते हैं कि बुरा ना मानो होली है, क्या बोलते हैं, बुरा ना मानो होली है। तो गाइस बुरा ना मानो होली है, इसको इंग्लिश में कहेंगे डोंट गेट ऑफेंडेड इट्स होली, क्या बोलते हैं, डोंट गेट ऑफेंडेड इट्स होली, ओके, यानी बुरा ना मानो होली है। उसके बाद गाइस जैसे कि हमको अगर किसी को रंग लगाना होता है, अगर कोई भाग रहा है तो क्या बोलते हैं हम लोग कि उसे पकड़ो, उसे पकड़ो, तो उसे पकड़ो को इंग्लिश में कहते हैं ग्रैब हिम, क्या कहते हैं, ग्रैब हिम, ओके। और उसके बाद गाइस क्या होता है, जैसे कहते हैं क्या, उसके मुंह पे रंग लगाओ, ओके। जैसे किसी को जब पकड़ लेते हैं तो क्या बोलते हैं कि उसके मुंह पे रंग लगाओ, तो उसके मुंह पे रंग लगाओ को इंग्लिश में बोलते हैं रब द कलर ऑन हिज फेस, रब द कलर ऑन हिज फेस, क्लियर है। अब देखिए गाइस, जैसे हम लोग क्या करते हैं कि पिचकारी में रंग भरो, पिचकारी में रंग भरो, जैसे किसी को डालना होता है तो उससे पहले क्या करते हैं, जल्दी से पिचकारी में रंग भरो, तो पिचकारी में रंग भरो को इंग्लिश में क्या कहेंगे, फिल द वाटर गन। उसके बाद देखिए दोस्तों, उसके बाद क्या है कि जैसे हम लोग क्या बोलते हैं कि उसके सिर पे पानी डालो, ओके, क्या बोलते हैं, उसके सिर पर एक बाल्टी पानी डालो या उसके सिर पर पानी डालो, ओके। तो उसको इंग्लिश में क्या कहेंगे, पुट अ बकेट ऑफ वाटर ऑन हिम, ओके, क्या बोलते हैं, पुट अ बकेट ऑफ वाटर ऑन हिम। याद रखना क्या गाइस कि पुट अ बकेट ऑफ वाटर ऑन हिम, क्लियर है। अब देखिए उसी के बाद गाइस क्या है, जैसे कि रंग बरसे, क्या बोलते हैं, गाना भी है गाइस अमिताभ बच्चन जिसमें रोल किया हुआ है, तो क्या है, रंग बरसे, तो रंग बरसे को इंग्लिश में कहेंगे कलर्स आर सावरिंग, कलर्स आर सावरिंग, रंग बरसे, ओके। और गाइस इसका नेक्स्ट यानी लास्ट डायलॉग क्या है कि जैसे रहेगा क्या, थोड़ा सा गुलाल अपने गालों पर लगाने दो। गाइस क्या होता है, किसी को अगर हम बोलते हैं प्यार से कि थोड़ा सा गुलाल अपने गालों पे लगाने दो, तो इसको इंग्लिश में कहेंगे लेट मी पुट सम कलर्ड पाउडर ऑन योर फेस, ओके, क्या बोलते हैं, लेट मी पुट सम कलर्ड पाउडर ऑन योर चिक्स, ओके। आप फेस भी कह सकते हैं या फिर चिक्स भी कह सकते हैं, ओके दोस्तों। क्या रखना है कि लेट मी पुट सम कलर्ड पाउडर ऑन योर चिक्स, ओके। अब तो ये था डायलॉग जो कि होली के दिन बहुत सारे डायलॉग बोले जाते हैं। अब देखिए गाइस, मैं आपको दो तरह के विशेष बताता हूं जो कि होली के डे आप इस्तेमाल कर सकते हैं, किसी को विश कर सकते हैं। एक तो ऐसा विश मैं आपको बताऊंगा जो कि सारे के लिए है, यानी कि आप रिलेटिव्स के साथ, अपने फॉर्मल वाले व्यक्ति के साथ या फिर अपने फ्रेंड्स के साथ, यानी अपने टीचर के साथ, अपने बॉस के साथ, अपने से बड़ों के साथ शेयर कर सकते हैं, ओके। तो देखिए गाइस वो विश क्या है, तो पहला क्या है कि रेड फॉर लव, ग्रीन फॉर प्रोस्पेरिटी, ऑरेंज फॉर सक्सेस एंड पिंक फॉर हैप्पीनेस, मे गॉड ब्लेस यू एंड योर फैमिली विथ ऑल दीज कलर्स, हैप्पी होली, ओके। इस तरह से बोलना है। इसका मतलब क्या हुआ गाइस कि प्यार के लिए लाल, समृद्धि के लिए हरा, सफलता के लिए नारंगी और खुशी के लिए गुलाब, ओके, खुशी के लिए गुलाबी। नहीं, जितने भी रंग है सब किसी न किसी चीज का द्योतक है, मात्रक है, ओके। सो गाइस, और कहेंगे क्या, भगवान आपको और आपके पूरे परिवार को इन सभी रंगों के साथ आशीर्वाद दें, इसलिए मैं आपको होली का मुबारकबाद देता हूं, हैप्पी होली, ओके। इस तरह से गाइस बोलना है। अब देखिए दूसरा विश बताता हूं, क्या, फॉर बिलव्ड, यानी प्रेमी के लिए, ओके। जो गाइस एक दूसरे से प्यार करते हैं, मोहब्बत करते हैं, उनके लिए मैं आपको बताता हूं, यानी इसको बोलेंगे लवर स्टाइल विशेस, ओके, ऑन होली। तो गाइस पहला क्या है, आप बोल सकते हैं क्या कि हैप्पी होली टू द वर्ल्ड्स बेस्ट माय, और उसके बाद आप जानू कह सकते हैं या स्वीट हार्ट कह सकते हैं या फिर लव कह सकते हैं। क्या रखना, आप बोल सकते हैं क्या, हैप्पी होली टू द वर्ल्ड्स बेस्ट माय जानू, या फिर आप बोल सकते हैं कि हैप्पी होली टू द वर्ल्ड्स बेस्ट माय स्वीट हार्ट, या फिर आप बोल सकते हैं कि हैप्पी होली टू द वर्ल्ड्स बेस्ट माय लव, ओके। इस तरह से आप बोल सकते हैं, तीनों में से कोई एक इस्तेमाल कर सकते हैं। और दूसरे तरीका से अगर विश करना चाहें तो आप कह सकते हैं अपने बिलव्ड को क्या, आई विश यू ऑलवेज बी हैप्पी एंड आई विल डू एवरीथिंग टू यू, हैप्पी होली,
ओके, क्या याद रखना गाइस कि बोलेंगे कि आई विश यू ऑलवेज बी हैप्पी एंड आई विल डू एवरीथिंग टू यू हैप्पी होली। इसका मतलब क्या हुआ कि आई विश यानी मैं चाहता हूं कि यू ऑलवेज बी हैप्पी कि तुम हमेशा खुश रहो, क्या तुम हमेशा खुश रहो, एंड आई विल डू एवरीथिंग टू यू और मैं तुम्हारे लिए हर एक वो चीज करूंगा जिससे तुम्हें खुशियां मिले। ओके, इसलिए मैं तुम्हें होली की बधाई देता हूं, हैप्पी होली, होली मुबारक। ओके, इस तरह से गाइज आप अपने बिलव्ड को कर सकते हैं जिससे कि वो इम्प्रेस हो जाएगा। ओके, तो गाइस आई होप कि आपको आज का जो सेशन है वो अच्छे से समझ में आ गया होगा कि होली के दिन आप कैसे विश करेंगे, कैसे डायलॉग्स को इंग्लिश में बोलेंगे और कौन कौन से वर्ड का इस्तेमाल करेंगे। ओके, सो गाइस मेरे तरफ से भी आप सभी को हैप्पी होली, होली मुबारक हो। और गाइस हैप्पी होली यानी क्या है, होली खेले लेकिन गाइस क्या है, हैप्पी होली बट सेफ होली। क्या याद रखना है, हैप्पी होली बट सेफ होली। ओके गाइस, सो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।